कस्टमर ने जब मुझे ये फ़ोन रिपेयर के लिए दिया तो उन्होंने मुझसे कहा कि जो स्पीकर की आवाज़ है वो बिल्कुल भी सुनाई नहीं दे रही है। जब मैं कोई गाना वगैरह भी प्ले कर रहा हूँ तो इसमें जो आवाज़ है वो बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। वीडियो वगैरह लगा दो कुछ भी आवाज़ नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स फ़ोन मैंने खोल दिया है। खोलने के बाद सबसे पहले तो काम मैंने यही किया कि जो इसका स्पीकर है उसको मैंने चेक किया, स्पीकर ठीक है या नहीं है। तो स्पीकर ठीक था, तो जस्ट मैंने फिर से एक बार उसको लगाया लेकिन आवाज़ नहीं आई। तो अब वापस फ़ोन में खोल देता हूँ। खोलने के बाद सबसे पहले तो जहाँ पे स्पीकर कनेक्ट होता है वहाँ के GRs मैं चेक करता हूँ, GR सही है। फिर मैं फ़ोन को फिर से एक बार स्टार्ट करता हूँ और जो मैं गाना है वो कोई प्ले करता हूँ। और फिर गाना प्ले करने के बाद मैंने वहाँ पे वोल्टेज चेक किया तो वोल्टेज भी सही आ रहा था। फिर मैं सोचा कि यार क्या सीन हो सकता है, क्यों स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही। तो जस्ट जो कनेक्टर्स थे उनको मैंने प्रॉपरली ऊपर खींचा और मैंने वापस स्पीकर लगाया और चेक किया तो गाने की आवाज़ आ रही थी। आप देख सकते हो कि जो वॉइस है वो आ रही है। सो फ्रेंड्स फ़ोन जो है वो रिपेयर हो गया है। वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब, पीस आउट।